हेलो दोस्तों, आइए मेरा वीडियो में आप लोग का स्वागत है। और आप लोग पूरा वीडियो को देखिएगा। मेरा ये जो एंगल ग्राइंडर है, एंगल ग्राइंडर का इसका जो गियर जहाँ में बैठता है, गियर का जो केसिंग है वो केसिंग टूट गया है। तो मैं अभी आप लोग को ये चेंज करके दिखा रहा हूँ कैसा चेंज किया जाता है। आप लोग पूरा वीडियो को देखिएगा, स्किप ना करके। इसको आप लोग खुद ही बना सकता है। वीडियो को देख के आप लोग वीडियो ज़रूर देखिएगा और एक लाइक भी कर दीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो शेयर भी कीजिए और लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा। और मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। और देखिए पूरा वीडियो को देख के आप लोग को भी आसान हो जाएगा। वीडियो को देखने से आप लोग भी खुद ही बना सकता है। मैं दूसरा जो पुराना ग्राइंडर था उसी को मैं खोल के इसमें दूसरा ग्राइंडर में मैं लगा रहा हूँ। इस एक ग्राइंडर का जो ख़राब वाला ग्राइंडर था उसी को मैं खोल के लगा रहा हूँ। ये उसका जो केसिंग है वो केसिंग मतलब दूसरा में और लग जाएगा। और इसको मैं कैसा लगाया जाता है आप लोग को मैं पूरा वीडियो के जरिए दिखा रहा हूँ। आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा स्किप ना करके और मेरा चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़।